So first world है सूरज मुखी, सूरज मुखी को इंगलिश में बोलेंगे सनफलावर, सनफलावर मतलब सूरज मुखी का फूल Next is गुढ़हल, गुढ़हल को इंगलिश में बोलेंगे हिबिसकस, हिबिसकस मतलब गुढ़हल का फूल कंदपुश्प को इंगलीश में बोलेंगे ट्यूलिप मतलब कंदपुश्प कमल को इंगलीश में बोलेंगे लोटस लोटस मतलब कमल नेक्ष्ट गुलाब, गुलाब को इंगलिश में बोलेंगे रोज, रोज मतलब गुलाब नेक्ष्ट नील कमल, नील कमल को इंगलिश में बोलेंगे ब्लू वाटर लिली, ब्लू वाटर लिली मतलब नील कमल का फोल नेक्ष्ट गुल बहार, गुल बहार को इंगलिश में बोलेंगे डेजी, डेजी मतलब गुल बहार नेक्ष्ट बसंती गुलाब, बसंती गुलाब को इंगलिश में बोलेंगे प्राइम रोज, प्राइम रोज मतलब बसंती गुलाब नर्गिस, नर्गिस को इंगलिश में बोलेंगे डैफोडिल, डैफोडिल मतलब नर्गिस का फूल चुई मुई, चुई मुई को इंगलिश में बोलेंगे टच मी नाट, मतलब चुई मुई नेक्स्ट है किरिष्न कमल, क्रिष्न कमल को इंगलिश में बूलेंगे passion flower, passion flower मतलब कृष्न कमल नेक्स्ट हैं पोस्ता, पोस्ता को इंगलिश में बूलेंगे poppy, poppy मतलब posta सदा बहार, सदा बहार को इंगलिश में बोलेंगे पेरिविंकल, मतलब सदा बहार का फूल रजनी गंधा, रजनी गंधा को इंगलिश में बोलेंगे ट्यूब रोज, मतलब रजनी गंधा का फूल नेक्ष्ट चमेली, चमेली को इंग्लिश में बोलेंगे जैस्मीन, जैस्मीन मतलब चमेली का फूल नेक्ष्ट चम्पा, चम्पा को इंग्लिश में बोलेंगे प्लमेरिया, प्लमेरिया मतलब चम्पा का फूल नेक्ष्ट लेवेंडर, लेवेंडर को इंगलिश में लेवेंडर ही बोला जाता है नेक्ष्ट गुलचांदनी, गुलचांदनी को इंगलिश में बोलेंगे स्नोड्रॉप स्नोड्रॉप मतलब गुलचांदनी नेक्ष्ट बबूल का फूल, बबूल का फूल को इंगलिश में बोलेंगे अकेसिया फुलावर, अकेसिया फुलावर मतलब बबूल का फूल नेक्ष्ट महिमा फूल, महिमा फूल को इंगलिश में बोलेंगे मौर्निंग गलोरी मतलब महिमा फूल केसर को इंगलिश में बोलेंगे क्रोकस क्रोकस मतलब केसर का फूल तारक पुष्प को इंगलिश में बोलेंगे एस्टर मतलब तारक पूल कनेर को इंगलिश में बोलेंगे ओलियंडर ओलिएंडल मतलब कनेर कफूल नेक्ष्ट है अपराजिता अपराजिता को इंगलिश में बोलेंगे बटरफ्लाई पी बटरफ्लाई पी मतलब अपराजिता कफूल नेक्ष्ट है गुलमोहर गुलमोहर को इंगलिश में बोलेंगे डेलोनिक्स रेजिया डेलो निक्स रेजिया मतलब गुल्मोहर का फूल नेक्ष्ट रात की रानी रात की रानी को इंग्लिश में बोलेंगे नाइट ब्लूमिंग जैस्मिन नाइट ब्लूमिंग जैस्मिन मतलब रात की रानी नेक्ष्ट पटसन पटसन को इंगलिश में बोलेंगे फ्लैक्स फ्लैक्स मतलब पटसन का फूल नेक्ष्ट बनफूल बनफूल को इंगलिश में बोलेंगे पैंसी पैंसी मतलब बनफूल नेक्ष्ट नील घंटी नील घंटी को इंगलिश में बोलेंगे ब्लू बैल ब्लू बैल मतलब नील घंटी नेक्ष्ट कामलता फूल कामलता फूल को इंगलिश में बोलेंगे स्टार गलोरी स्टार गलोरी मतलब कामलता फूल नेक्ष्ट परिजात परिजात को इंगलिश में बोलेंगे नाइट जैस्मिन नाइट जैस्मेन मतलब परिजात का फूल नेक्ष्ट है गुल महदी गुल महदी को इंग्लिश में बोलेंगे बॉल्सम बॉल्सम मतलब गुल महदी का फूल नेक्ष्ट है रतन जोती रतन जोती को इंग्लिश में बोलेंगे अनेमोन अनेमोन मतलब रतन जोती नेक्ष्ट है बबून का फूल बबून के फूल को इंगलिश में बोलेंगे कैमोमाइल कैमोमाइल मतलब बबून का फूल नेक्ष्ट है नागचंपा नागचंपा को इंगलिश में बोलेंगे कोब्रा सैफ्रोन कोब्रा सैफ्रोन मतलब नाग जम्पा का फूल नेक्ष्ट है देहलिया देहलिया को इंगलिश में बूलेंगे देहलिया नेक्ष्ट है देवकली देवकली को इंगलिश में बूलेंगे कैना कैना मतलब देवकली का फूल नेक्ष्ट है घृतकुमारी गृत कुमारी को इंगलिश में बोलेंगे एलोवेरा फ्लावर एलोवेरा फ्लावर मतलग गृत कुमारी नेक्ष्ट ए असोनिया असोनिया को इंगलिश में बोलेंगे ब्लू स्टार ब्लू स्टार मतलग असोनिया का फूल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेर कीजिए केमबो क्लासिस